आज ठंड बहुत ज्यादा है, मुझे तो सर्दी लग गई है। कभी कभी चीखते चीखते मैं गिर ही जाती हूँ। देखा, गिर गई ना चीखते चीखते। और ये बेन बार बार चौक लेकर क्यों आता है? इसका दिमाग खराब हो गया है। आप प्लीज हंसिएगा मत, ये मेरी आदत है। जब भी मुझे ठंड लगती है ऐसा ही होता है। पता नहीं मेरा ध्यान कहाँ रहता है। आप जरूर सब्स्टिट्यूट करिएगा और लाइक और डिसलाइक में से एक जरूर दीजिएगा। अगर आपको पसंद आए तो लाइक, अगर नहीं पसंद आए तो डिसलाइक। ठीक है, बाय।